तो आज हम बनाने जा रहे हैं साइड वाला दीवार वाला पंखा। तो बोलते हैं पंखे का ये टूटा हुआ है, ये पंखा कैसे बनेगा। ये भी है और ये नया पुराना है, इस्तेमाल हुआ, ये चेंज करना है। तो चलते हैं अपने पंखे की तरफ, बनाते हैं।
वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि आने वाली वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाता रहूं और इसी तरह आप लोगों को सिखाता रहूं।